हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू न्यूट्रिशिल्पा। आज का हमारा टॉपिक है बच्चों की सर्दी खांसी यानी कोल्ड एंड कफ। हम सभी जानते हैं कि सर्दी एक ऐसी चीज़ है जो कंटेजियस है। माना कि अगर स्कूल में किसी फ्रेंड्स को सर्दी है तो बच्चे जल्दी पकड़ लेते हैं। हमारे घर में अगर कोई किसी को सर्दी बुखार है तो बच्चों को वो जल्दी इफेक्ट करता है। और सेकंड चीज़ है बच्चों का खान पान। हम सभी जानते हैं कि आजकल बच्चों का खान पान में बाहरी चीज़ें बहुत बढ़ गई है, जैसे पिज़्ज़ा हो, बर्गर हो, चाइनीज़ हो, चिप्स हो या फिर कि पेस्ट्रीज हो, चॉकलेट्स हो। इन सभी बाहर की चीज़ों में बहुत सारी मात्रा में चीनी होती है, मैदा होता है और बहुत सारे आर्टिफिशियल कलर्स एंड केमिकल्स होते हैं जो खाने में तो बहुत टेस्टी होती है बट बच्चों की हेल्थ के लिए बहुत हानिकारक होती है और इससे बच्चे बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं। थर्ड चीज़ है एनवायरनमेंट। आजकल क्लाइमेट बहुत जल्दी फास्ट चेंज होता है। जैसे कि अभी दोपहर में गर्मी है तो शाम को रात को ठंड लग रही है या फिर बीच में ही बारिश जैसा मौसम होता है और ये सभी चीज़ें बच्चों को इफ़ेक्ट करती है और वो जल्दी बीमार पड़ते हैं और मोस्टली उनको सर्दी खांसी ऐसे तकलीफ़ें झेलनी पड़ती है। और जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर मोस्टली हमें एंटीबायोटिक सजेस्ट करते हैं, विच इज़ नॉट सो गुड बिकॉज एंटीबायोटिक एक ऐसी चीज़ है जो बच्चों की इम्यूनिटी पे तो असर करती है बट कुछ हद तक ये भी इफ़ेक्ट करना बंद करती है और आफ्टर इट्स अ केमिकल। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान रखते हुए जो एक चीज़ काम करती है वो है दादी माँ के नुस्खे यानी कि होम रेमेडीज़। Home remedies are always safe, and being a mother of two, I always prefer home remedies rather than store-bought chemical-loaded medicines. तो आज मैं आपके साथ ऐसे ही होम रेमेडीज शेयर करने वाली हूँ जिनके ना ही कोई साइड इफेक्ट है बट दे आर कम्प्लीटली सेफ एज वेल एज अगर उनको हम सही समय पे लेने से हमारी सर्दी खांसी बहुत ही मात्रा में कम होती है या फिर चली जाती है। तो देखते हैं ये होम रेमेडीज़। सबसे पहले हम एक साफ बर्तन लेंगे और उसमें अराउंड 1 ग्लास इतना पानी ऐड करेंगे। 1 ग्लास पानी पूरे एक दिन के लिए सिर्फ काफ़ी होता है, इसके लिए हम यहाँ पे 1 ग्लास वाटर लेंगे और अभी गैस को ऑन करेंगे और पानी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। हम ऐड करेंगे 2 छोटे चम्मच अजवाइन यानी कि कैरम सीड्स। अजवाइन में कोल्ड एंड कफ ट्रीट करने के लिए बेहतरीन प्रॉपर्टीज़ पाई गई है, साथ ही साथ डाइजेशन के लिए ये बेस्ट है। और अब हम लेंगे 1 स्पून इतनी हल्दी। आपको पता ना हो तो मैं बताना चाहूँगी कि पूरे सब दुनिया के हर्ब्स में हल्दी एक ऐसा हर्ब है जिसमें एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ ज़्यादा मात्रा में पाई गई है। तो मेक श्योर कि आप हल्दी यूज़ करें तो वो प्योर फॉर्म में हो और ऑर्गेनिक हो। करेंगे 7 से 8 तुलसी के पत्ते यानी कि होली बेसिल। तुलसी अपने आप में एक हीलिंग पौधा है। सर्दी खांसी बुखार इवन स्किन डिसीज़ के लिए तुलसी बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो अब हम हमारे इस काढ़े को यानी कि हम इस सिरप को 10 से 15 मिनट तक बॉईल करने देना है। उस पर ढक्कन बिल्कुल नहीं रखना है। हमेशा ये होम रेमेडीज़ बनते हो हमें इसको ओपनली ही ऐसे ही बॉईल करना है और 10-15 मिनट के बाद हम अपना गैस स्विच ऑफ कर देंगे और हमारा ये काढ़ा रेडी हो जाएगा। अब हमारा काढ़ा यानी कि ये हमारा सिर्फ ऑलमोस्ट रिड्यूस हो चुका है 10-15 मिनट के बाद। तो अब हम गैस को करेंगे स्विच ऑफ और हमारे इस काढ़ा को हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमारा काढ़ा ठंडा हो चुका है तो अब हम इसको स्ट्रेन करेंगे एक स्ट्रेनर के हेल्प से और एक अच्छे से साफ़ सुथरे डब्बे में इसको पैक कर लेंगे। मैंने यहाँ पे स्टील का जार यूज़ किया है, अगर आप चाहिए तो ग्लास का जार भी यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे ही हमारा ये काढ़ा रेडी हो चुका है, हम बच्चों को दे सकते हैं। तो इसको हम पूरे दिन के लिए एक डब्बे में बंद करके यूज़ कर सकते हैं। मेरे पूरे एक दिन का ये मेरा बैच रेडी है। जब भी मुझे बच्चों को देना होता है तो मैं एक छोटे से कप में इसको निकाल देती हूँ और उसको सर्व करती हूँ। डिपेंड ऑन द बच्चों की एज। अगर बच्चे 4 to 5 ईयर्स है तो मैं इसमें 5 to 6 चम्मच ऐड कर लेती हूँ। एंड देन टेस्ट के लिए ताकि बच्चे इसको आराम से पिए इसके लिए मैं इसमें ऐड करती हूँ हनी। मेक श्योर कि हनी एक ट्रस्टेड ब्रांड से हो। मैं यहाँ पे अंडर द मैंगो ट्री ब्रांड यूज़ करती हूँ जो बहुत अच्छा ब्रांड है और ऑर्गेनिक है। हनी एक अपने आप में न्यूट्रिएंट लोडेड और नेचुरल प्रोबायोटिक है और कफ एंड कोल्ड के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो हम इसमें अराउंड 1 स्पून इतना हनी ऐड करेंगे।
और इसको मिक्स करने के बाद मैं ये बच्चों को दूंगी। इससे बच्चों को टेस्टी भी लगता है और बच्चे इसको आराम से पी लेते हैं। ये काढ़ा यानी ये सिरप बहुत ही टेस्टी रहता है। हनी की वजह से इसमें एक मिठास आ जाती है और दवाओं जैसा कड़वा तो बिल्कुल नहीं होता है और बच्चे इसको मज़े से पीते हैं। पर मेक श्योर कि आप इसको एवरी 2 घंटे या 3 घंटे में उनको दें। ये जो काढ़ा रेसिपी है यानी कि सिरप रेसिपी है, ये इनिशियल स्टेज की जो सर्दी होती है, मतलब जब बच्चों को सर्दी स्टार्ट हुई है तब आप उनको ये देंगे तो बहुत जल्दी इफ़ेक्ट आएगा और बहुत फ़ायदेमंद है। तो मेक श्योर कि आप फर्स्ट स्टेज में ही ये काढ़ा बनाएं और एवरी 2-3 आवर्स बच्चों को ज़रूर पिलाएं। नेक्स्ट मेरे वीडियो में मैं ज़रूर इसका एक अपडेटेड वर्जन ऐड करूँगी जिसमें एक्सटेंसिव कफ हो, मक्कस हो, तो उसके लिए कैसे काढ़ा बनाते हैं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर अपलोड करूँगी। तो फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और आपके फ्रेंड्स और परिवारजनों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। टिल देन बाय बाय।